पापड़ी चाट के लिए सबसे पहले आप पापड़ी ले लीजिए और उसमें दही मिलाइए। दही 1 चम्मच, जितना आपको पसंद है आप उतना डालिए। फिर खट्टी मीठी इमली की चटनी उसमें मिला दीजिए। फिर धनिया मिर्ची की चटनी भी मिक्स कर दीजिए। उसमें काला नमक, लाल मिर्ची जितनी स्वाद अनुसार नमक मिला दीजिए। और अनार के दाने हैं या नमकीन वो भी आप डाल सकते हैं। तो झटपट ये रेसिपी तैयार हो जाती है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। घर पे एक बार ट्राई कीजिएगा। धन्यवाद।